हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जस्ट यू रिपेयर। दोस्तों, आज मेरे पास जो सेट है वो सैमसंग का फ़ोन है, सैमसंग का J4 है। और दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इसका जो है माइक नहीं चल रहा है। तो देखिए, वॉइस रिकॉर्डिंग में मैं गया हूँ और वॉइस रिकॉर्डिंग में मैं आपको चेक कराता हूँ। हेलो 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 हेलो। देखिए, जो ये लाइनिंग बिल्कुल सीधी आ रही है। अगर ये रिकॉर्डिंग करता है तो ग्राफ इस तरह से बनता है, ठीक है। तो ये रिकॉर्ड नहीं कर रहा है, मतलब इसका माइक ख़राब है। तो एक बार चेक कर लेते हैं साउंड सुन के। ये देखिए, साउंड चल रहा है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आइए इसका माइक को रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो इसको सबसे पहले तो फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। तो आइए इस फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। और वीडियो को हो सकता है तो लाइक भी कर दीजिए। तो जैसा कि ये फ़ोन जो है, ये फ़ोन, इसका जो डिस्प्ले है, इसका जो कॉम्बो है दोस्तों, इसका जो फोल्डर है, ये जो है डुप्लीकेट लगाया हुआ, मतलब मार्केट का लगाया हुआ है। तो इसलिए आसानी से खुल जाएगा। इसका ग्लू जो है दोस्तों चिपक गया है। काफ़ी रिस्की है दोस्तों, थोड़ा सा अगर ये देखिए डिस्प्ले मैंने निकाल लिया है, ठीक है। इसको साफ़ कर लेते हैं, इसके वजह से प्रॉब्लम आ रहा था। कोई बेवकूफ़ था जो इसमें डाल दिया इस तरह से। अभी एक बार देख लेते हैं कि डिस्प्ले मेरा ख़राब तो नहीं हो गया। तो दोस्तों, डिस्प्ले मेरा ठीक से निकल गया है। अब देखते हैं कि इसका जो माइक का प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। तो सेट को
ये देखिए जो ग्लू है दोस्तों, इसको हटाना पड़ेगा। तो ये देखिए दोस्तों, इसका जो माइक है, इसका माइक का जो ट्रैक है वो कट गया है। तो ये रहा इसका बोर्ड दोस्तों, ठीक है। और इसका कनेक्टर जो बिल्कुल ओके है। ये देखिए इसका जो माइक है, इसका जो माइक है, ये देखिए ये जो माइक है, ये इसका जो है पत्ता जो है ये कट गया है। ये देखिए ये जो माइक है, इसका पत्ता कट गया है, इस वजह से इसमें प्रॉब्लम है। तो आइए इसका सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। तो मैं इसी माइक को रिपेयर कर दूंगा, ठीक है। इसी माइक को बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए करना होगा मुझे ये यहाँ पे होता है, ये देखिए दोस्तों, ये इस तरह से यहाँ पे इस तरह से लगा हुआ होता है, ठीक है। तो इसी को मैं रिपेयर करूँगा। तो सबसे पहले जो है ये जो माइक है, ठीक है, ये जो माइक है, ठीक है, इस माइक को निकालना पड़ेगा। ये मेरा माइक ठीक होगा, ठीक है। ये माइक को निकालना पड़ेगा और इसमें जंपर करना पड़ेगा। तो इसको निकालने के लिए इधर हीट करना पड़ेगा, ठीक है। तो निकाल इस तरह से करके हीट करके दोस्तों दिखा दे रहा हूँ मैं आपको कि देखिए ये वाला मैंने माइक इससे निकाल लिया है। इसके दो पॉइंट है, एक यहाँ है एक यहाँ है, इन दोनों में, और एक ग्राउंड है। तीनों को जंपर करना पड़ेगा दोस्तों, तीनों में जंपर करना पड़ेगा। और उसके बाद मैं लगाता हूँ। तो देखिए तो ये देखिए मैंने दोस्तों इसमें जंपर भी लगा लिया। देखिए तीन में इस तरह से जंपर लगाया है। अब जो है आपको करना है, जो बोर्ड है, इसके बोर्ड में आपको जंपर लगाना है। तो मैं जंपर पहले लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको जूम करके दिखा दूँगा। तो ये देखिए मैंने जंपर लगा दिया दोस्तों। देखिए एक पॉइंट जो बीच वाला था उसको मैंने ग्राउंड पे लगाया है, और दूसरा पॉइंट ये देखिए ये वाला जो कैप्चर है यहाँ पे लगाया है, और ये वाला कैप्चर यहाँ पर जो है पॉइंट यहाँ पे लगाया है। इसको आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं, इसके 2 नंबर पे, और ये पॉइंट के 4 नंबर पे, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए इस तरह से मैंने जंपर को लगा लिया है।